वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम है हाफसा राबिया। यस, और आपका टाइपिंग का है ये तीसरा टेस्ट, बॉटम रो है, दूसरा टेस्ट है, टॉप रो है। जी सर। बेटा एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है। आप हमें ये बता दें कि माउस किसने बनाया है? डॉगलेस सिंगल बर्ड ने। शाबाश, ठीक है जी, आप टाइप करना शुरू करें। अब आप इसे रीसेट ना कीजिएगा बेटा। यस जी, 38 फिर एक दफ़ा आप शॉर्ट पे लिख के दिखा दें, सिर्फ शॉर्ट पे। लेकिन इस दफ़ा अगर आप 40 से अबव हो जाती हैं तो फिर जो है वो फ़ायदा है, अदरवाइज़ फ़ायदा नहीं है। लॉन्ग में नॉर्मल पे कर लेते हैं। नहीं, नॉर्मल पे भी वही चीज़ है, शॉर्ट पे लिख दे तो जल्दी ख़त्म हो जाएगा। हाँ, शॉर्ट पे लिख दे जी, शॉर्ट पे यस जी। शाबाश, वेरी गुड जी। छोटा सा पैराग्राफ है, बिल्कुल आप इजी होके इसे टाइप करने की कोशिश करें। रीसेट कर लें भले शुरू में आप इसे, लेकिन 15 के बाद रीसेट की गुंजाइश नहीं है। हाँ जी जी, 46। शाबाश शाबाश, वेरी गुड। इसका मतलब है आपकी स्पीड वाकई सही थी। तो अभी भी ये 50 से कम रह गई है बेटा स्पीड, तो इसके भी आपको 20 नंबर ही दिए जा रहे हैं 25 में से। ठीक है जी, थैंक यू, शुक्रिया बेटा।